आराम से। बहुत ज़्यादा टेंशन में रहते हैं। बीपी है क्या? नहीं, लूज है कि हाँ, एकदम लूज, एकदम रिलैक्स, लूज लूज। नीचे चले जाइए, नीचे की ओर जाइए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। पैर फोल्ड कीजिए, बस बस। सीधा लेटिए, सीधा सीधा, लंबा सांस, छोड़िए। सीधा, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। जाने दीजिए, जाने दीजिए, जाने दीजिए, जाने दीजिए। जहाँ पर दर्द हो बोलिएगा। छोटे छोटे आराम से लेटे, आराम से लेटे। ये सब में दर्द थोड़ा सा हल्का हल्का सा और ऊपर यहाँ नहीं और नीचे इस साइड दर्द वैसा नहीं है। ठीक है, मैं दबाते जा रहा हूँ। ये मुंह में पेन ये यहाँ पेन नहीं है ना? लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। नहीं, मुँह से लंबा छोड़िए। हाँ, मुँह से लंबा छोड़िए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। और बन लीजिए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। आराम से, रिलैक्स। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। व्यूअर्स, जैसे कि हम लोग देख रहे हैं, इनका S1 जो एक इधर डाउन है, यानी आपका राइट साइड डीप है और लेफ्ट साइड प्लेन है। दैट मीन्स इस साइड इसका जो है टेढ़ा है, तभी ये वाला प्लेन है और ये वाला गड्ढा है। अब इसको मेरे को सेट करना है। व्यूअर्स, इस ढंग का प्रॉब्लम जनरली रॉन्ग पोस्चर से बैठने की वजह से होता है, या फिर काफ़ी देर तक खड़े हैं, या फिर टेढ़ा
एक पैर छोटा एक पैर बड़ा करके खड़ा होना, मैंने कमर ऐसे टेढ़ा करके खड़ा होने से ये वाला एक प्रॉब्लम आता है। आपको हो सकता है कुर्सी पर कहीं लंबा बैठे। ठीक है, रॉन्ग पोस्चर से बेसिकली रॉन्ग पोस्चर की वजह से होता है। इनका जो है पेल्विस घुमा हुआ है। अभी इसको हमको सेट करना है। लंबा सांस छोड़िए, लंबा सांस, लंबा सांस छोड़िए। व्यूअर्स, जैसे हम लोग अभी देखें S1 में इनका जो S1 का मन का जो है जो बोन है वो इनका दबा हुआ था राइट साइड का, और लेफ्ट साइड का उठा हुआ था। इससे देखिए ये इधर भी सेम कंडीशन है, एक पैर ऊंचा नीचा है, जो कि हम लोग देख रहे हैं। दाहिना साइड का जो इनका पैर छोटा है और बायां साइड का पैर जो है बड़ा है। देख सकते हैं, लूज रखिए, देखिए ये सही है, यानी दाहिना साइड का, और बायां साइड लेफ्ट साइड छोड़ दीजिए, पैर हल्का छोड़ दीजिए, देखिए घूम जा रहा है। इस ढंग से भी आप देख सकते हैं पेशेंट को। हाँ, लंबा सांस लीजिए, शरीर नहीं आना चाहिए। हाँ, छोड़िए, और एक बार लंबा सांस, और एक बार अब ऊपर तरफ रखिए, ऊपर उठ जाइए थोड़ा सा, स्लाइड बस। व्यूअर्स, जो हम लोग अभी देख रहे थे, देखिए अब लेवल में आ गया। अभी इनका लेग लेंथ जो है सही आया है, इधर मोच आया था। पैर घूम गया था, जूता ढीला जूता। अभी भी दर्द है क्या? हल्का वहाँ पर, और यहाँ दर्द वो जगह तो ठीक ठीक। लूज रखिए। हाँ, लंबा सांस लीजिए, पैर ढीला छोड़िए, पैर लूज लूज लूज। हाँ, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। उठा के देखिए, और थोड़ा उठाइए, और थोड़ा देखिए, कौन हल्का लग रहा है, कौन भारी। ऑल्टरनेट ये थोड़ा भारी, ये भारी है तो इधर माथा करके लीजिए। लूज रखिए, लूज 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 लूज, जाने दीजिए, लूज। स्ट्रेट हो जाइए, वो कंधा पकड़ो। हाँ, लंबा सांस छोड़िए। ये उठना नहीं चाहिए, इतना जोर से दबाओ, पूरा शरीर का ताकत दे करके उठना नहीं चाहिए। हाँ, अब आया, दबाओ जोर से। जोर से लगा रहे, उतना जोर मत दीजिए। हाँ, लंबा सांस छोड़, दबा के रखो, पैर दबा के रखो। हो गया, छोड़ दीजिए पैर, पैर छोड़ दीजिए, पैर ढीला छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए। देखें आ गया, और जो घूम रहा था शरीर, अब शरीर घूमना बंद हो गया। नॉर्मल आए, हल्का हल्का है।
हल्का मैंने 100 में कितना परसेंट? 80% कमती हो गया। कुछ देर पहले भी जो हम आपको बता रहे थे कि हिप जॉइंट का चेकअप इस ढंग से भी किया जा सकता है। यदि किसी का पेल्विस घुमा हो तो इस ढंग से भी आप चेक कर सकते हो। मैं हर एक चैनल में बोलता हूँ, अब भी बोल रहा हूँ कि इसके लिए हम लोग को उत्तम प्रशिक्षण लेना पड़ा है, अच्छा से सीखना पड़ा है, ट्रेनिंग लेना पड़ा है, तभी हम कर पा रहे हैं। आप लोग यह देख करके वीडियो या किसी का देखे वाले में कीजिएगा मत, क्यों ना इसमें किसी मरीज को हानि हो पहुंच सकता है। इससे पहले भी मैं काफ़ी बार बोल चुका हूँ और आज फिर बोल रहा हूँ। मेरे और घूम जाइए, इसको और जाने दो और जाने दो और शरीर लूज कर और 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 इसको पकड़ो तो घूमने मत देना। लूज लूज लूज, लंबा सांस और एक बार छोड़। आ जाइए इधर। अब जैसे पलती मार के बैठ रहे थे, बैठ नहीं पा रहे थे, अभी बैठ के देखिए। ठीक है, लेकिन थोड़ा सा। कितना? अभी 100 में कितना बोलेंगे आप? 70% मेरा ठीक है। 70% आपको आराम मिला। पहले आपका कैसे ये उठ के रह जा रहा था? हाँ, ये उठ जा रहा था। हाँ। ये ऐसे बैठते हैं ना, थोड़ा सा यहाँ खिंचाव लग, थोड़ा सा खिंचाव लग रहा है। ठीक है, आ जाइए, सामने आइए और सामने बस लूज रखिए, एकदम लूज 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 लूज, यहाँ हाथ लूज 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 हाथ दोनों उठा के देखिए। आपका बॉडी वेट पूरा मेरे ऊपर छोड़ दीजिएगा। हाँ, नीचे यहाँ पर छोड़ दीजिएगा। हाँ, छोड़ दीजिए। घिसकना नीचे को, फिर दबाओ, जोर से दो, लंबा सांस छोड़िए, दबा के रखो, लंबा सांस छोड़िए। चल के देखिए अब, चल के देखिए अब। ठीक है, आ जाइए, चलिए। चलने में आपको काफ़ी पहले कुछ तकलीफ था क्या? नहीं, कभी कभी कचकता था ये वाला। अच्छा, अभी बैठ के जैसे बोले ना, बैठने में तकलीफ होता है, तो इसे बैठ के देखिए। जिस ढंग से बैठने में आपको तकलीफ होती थी, बैठने में आया? अभी आराम है? आराम है। कितना परसेंट आराम है 100 में? 70%। 70% आराम है। मैंने अभी भी आपका कुछ प्रॉब्लम कहाँ पर लग रहा है? ये थोड़ा सा खिंचाव सा आ रहा है। हाँ, यही वहाँ जगह, और बाद बाकी आपका और कोई प्रॉब्लम नहीं आ रहा। नहीं। पैर लंबा कीजिए, फिर बैठिए तो फोल्ड करके। हाँ, फिर अब फोल्ड कीजिए। आराम से पलते हो जा रहा नहीं? पालते
पे हो जा रहा है, ये पूरा नीचे नहीं जाता है, जैसे ये चल जाता है इसको खाली में कीजिए, ये थोड़ा सा खिंचाव आ रहा है, यहाँ ये उठ जाता है, वो थोड़ा उड़ जाता है। उठ जाता है। ठीक इसमें है कि आराम से ही हो जाता अच्छा, आप इधर पैर करके फ्लैट सो जाइए, फोल्ड कीजिए, पैर फोल्ड कीजिए, पैर फोल्ड कीजिए, लंबा सांस छोड़िए, और एक बार, और एक बार, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। है वो पैर जैसे सट रहा था, ये भी सटा के देखिए, उठ रहा, है। सट रहा है, थोड़ा दर्द हो रहा है। कहाँ पर दर्द हो रहा? दर्द ये घिसता है, ये यहाँ। वो जगह में दर्द हो रहा। अभी हमने सेट किया ना, थोड़ा बहुत दर्द रहेगा, ठीक है, थोड़ा बहुत दर्द रहेगा, ठीक है। अब चल के थोड़ा देखिए, नीचे बैठ के देखिए, नीचे बैठ के देखिए, जैसे पलती मार के बैठ रहे थे। आ गया, थोड़ा सा उठ रहा, थोड़ा सा मैंने 100 में 10% उठ रहा है, यहाँ दर्द करता है, थोड़ा सा वहाँ दर्द होता है। ये। ठीक है, ठीक है, ओके। अभी सर हमने आपका एडजस्टमेंट किया, तो इसको बोलते हैं कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट। इसमें माने इंस्टेंट जो है आपको माने आराम मिलेगा, यही है इसका नियम। अभी हमने जो एडजस्ट किया पहले और अभी में क्या फ़र्क आपको लग रहा है? अभी बहुत फ़र्क, फिर भी कितना परसेंट? करीब 70%। 70%। क्या प्रॉब्लम था आपको बताइए? बैठने में, हाँ। जैसे बैठे हुए हैं, हाँ हाँ, बैठने में इतना देर बैठ नहीं सकते थे। अच्छा। ये पूरा खींचने लगता था। अच्छा, और ई पर सही से बैठ जाता था। अच्छा। ई पर बैठने बैठता में दिक्कत हो जाता। हालांकि अभी भी 20% है प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम, लेकिन 70 से 80% आराम है। आराम है। तो क्या काम करते जो ये प्रॉब्लम हो गया? ये हम मेडिसिन का दवा का दुकान दुकान है, मेडिसिन तो स्टोर। लगभग करीब 7 घंटा 8 घंटा 10 घंटा रेगुलर बैठल रह जाते हैं कुर्सी। बैठे बैठे रह जाते हैं। हाँ, तो अब कुर्सी क्या रिवॉल्विंग है या ऐसे? रिवॉल्विंग वाली है। रिवॉल्विंग वाली है। हाँ। अच्छा अच्छा, यानी कुर्सी में भी कोई डिफेक्ट होगा? हाँ, कुर्सी में भी हमको थोड़ा लग रहा है, ऊंचा नीचा गद्दा हो गया। हाँ, गद्दा बैठ गया है। पहले गद्दा सही था, हाँ, तो ठीक था, अब गद्दा बैठ गया है, शायद इसलिए प्रॉब्लम आ रहा है। प्रॉब्लम व्यूअर्स सुनिए आप कि गद्दा बैठ गया है, दैट मीन्स इनका जो है पॉस्चर में भी प्रॉब्लम आया। अच्छा, और एक बात इम्पोर्टेंट मैं बताता हूँ, बहुत आदमी आप देखे होंगे कि पीछे पर्स जो है रखते हैं, पीछे की पॉकेट में पर्स रखते हैं, इससे भी बहुत हद तक हिप जॉइंट में फर्क आता है। क्यों ना, पर्स क्या होता है, इतना मोटा होता है, और हमारा जो है बटक का लेवल सही होना चाहिए बैठते वक्त, लेकिन जब पैट जो मोटा होगा, यदि पर्स मोटा होगा तो बटक थोड़ा ऊंचा नीचा होकर बैठता है। उस दौरान में भी ऐसे जो है पैर इनका बैठता नहीं था, बैठना उठना में थोड़ा सा प्रॉब्लम, बैलेंस नहीं आएगा, यही प्रॉब्लम होता है। लेकिन इनका वो प्रॉब्लम नहीं था, यही कुर्सी में बैठते वक्त इनको प्रॉब्लम हुआ था। अच्छा, आप कहाँ से देखे जो आए? पहले बोलिए, कहाँ से आए आप? हम बिहार से, पटना से आए। पटना से आए हैं। हमारे भावना यहाँ रहता है, वो यहाँ फ्लैट लिए हुए हैं, तो उन्हीं से सिटी में। यहाँ हम आए थे, फिर आपका फेसबुक के जरिए, यूट्यूब के जरिए आपका नंबर निकाल के आप आए। हाँ, तो अभी आपको क्या लग रहा है? मैंने आपको इतना दूर से पटना से यहाँ वेस्ट बंगाल दुर्गापुर में आए, तो क्या आने का सार्थक लग रहा है? तो सार्थक लग रहा है। 80%। थैंक यू, थैंक यू। तो अभी मैं आपको कुछ डाइट बता दूंगा, कुछ बैठने का पोस्चर बता दूंगा, और एक्सरसाइजेस कुछ बता दूंगा जो कि आपको करना है। करते करते वो वाला, और जो 20% आप जो बोल रहे हैं, जो थोड़ा बहुत रह गया है, उसके लिए भी वो जो है वो और आपको प्रॉब्लम नहीं है, उसी के लिए मैं एक्सरसाइज अभी बताऊंगा जो कि बैलेंस आ जाएगा। थैंक यू, धन्यवाद।